गलत काम करने पर अंदर से आवाज आती है मत कर, क्या वही आत्मदेव है? वो तो एक मैसेज आ रहा है आपके पास आत्मदेव का। हर गलत काम करने पे आवाज आती है, वो आत्मा की ही आवाज है। और जो अंदर से आवाज आती है कि अरे चल कोई नहीं, कुछ नहीं होता, वो भी आवाज अंदर से ही आ रही है, लेकिन वो काल की है, क्योंकि दोनों आवाजें हमारे साथ चलती हैं। तेरा साईं तुझ में है, दुश्मन भी तुझ माही। तो इसको अच्छी तरह समझना है। बाकी बात रही झंडे की, झंडा तो एक ही चलेगा, झंडा एक ही चलेगा, और वो है सतनाम का झंडा, जो पूरे विश्व में डंका बजेगा। सोचने वालों को, देखने वालों को लगता है मजाक, क्योंकि उनकी बुद्धि यहीं तक सीमित है। किसी कुएं के मेंढक को बोलो कि बहुत बड़ा समुद्र है, बहुत बड़ा है समुद्र, वो कहेगा अरे जा यार क्या बात कर रहा है, हमने ऐसी धूप में बाल काले थोड़ी नहीं किए हैं, बाल सफेद थोड़ी नहीं किए हैं। हमारी भी जिंदगी बीत गई है, लेकिन उसकी जिंदगी कुएं में बीतती है, तो वो नहीं समझ सकते। हमारे ही आश्रम के बहुत से लोग हैं जो मजाक उड़ाते हैं, देखो मजाक भी उड़ाते हैं और हमारे प्रोग्राम भी देखते हैं, और फिर कहते हैं अरे भाई इतनी भीड़ नितिन दास को सुन के आ रही है। बात भीड़ की भी नहीं है, भीड़ तो छोटा सा धूल का कण है भीड़। बात है घर घर होगा बोध विचारा। भीड़ तो मेलों में लग जाती है, लेकिन घर घर में मेला थोड़ी नहीं होता है। घर घर होगा बोध विचारा, घर घर। अब लगा लो कितने घर हैं, एक भी घर नहीं छूटेगा, एक भी घर। बोध विचार तो होगा, लेकिन कितने जागेंगे, कितने सोएंगे,